गड्डी साइड ते लाओ भाई, गड्डी साइड ते लाओ। ओहो बाबा जी वैसे मजा आ रहा है आपको? तो बड़ा एक्सपीरियंस है इस सारे काम का, कितना अर्सा हो गया ये करते हुए? भाजी तकरीबन कोई 10 साल हो गए करते हुए। ये कहना बड़ा आसान है, मजदूर बनना पैंदा इत्थे आके पता चलता है कि उत्थे बेलचा चुकना पैंदा, इत्थे जरा मॉडर्न बेलचा का बड़ा चुकनी पैंदी। ये आसिम चुगताई साहब भी स्नो उठा रहे हैं, उनकी भी ट्रेनिंग करवा रहे हैं। ये सारा कुछ करना पड़ता है। जनाब वेलकम टू अनदर व्लॉग। और आज ये आपको देखने को मिल रहा है बड़ा ही कुछ सुहाना मंजर। और ये जनाब अखीर किस्म की स्नोफॉल है। और आप देख रहे होंगे लोग अपने घरों के बाहर ना ये ड्राइववे साफ़ कर रहे हैं। ये आपको नज़र आ रहे होंगे गाड़ी के पास। फिर आपको हमारे उस तरफ ही हमारे दोस्त हैं आतिफ भाई, उनका घर है, वो अपनी सफाई कर रहे हैं। तो जनाबे वाला होता ये है कि ये जो इतनी बड़ी प्यारी सी स्नो लग रही है ना, इसके बाद ये वाला काम भी खुद ही करना होता है। ये हमारे बाबा जी लगा रहे हैं ये सफाई। और हमने भी अभी ये वाला ब्रश पकड़ लेना बड़े वाला, और जनाब ये निकालते जाना है, क्योंकि ये ताज़ा जो स्नो होती है ये आराम से हट जाती है। इसके बाद इसने जब टेम्परेचर थोड़ा और डाउन होगा तो ये ब्लैक आइस बन जाएगी। और उसके बाद जो इस पर स्लिप होने का मज़ा आता है वो मरी वाली यादें ताज़ा होती हैं। तो इसलिए हम वक्त से पहले ही इसको साफ़ कर लेते हैं। अब हम अपना ड्राइववे क्लियर करने लगे हैं। दूसरा किथे का बाजी का फरमान है कि यहाँ पर जो है ना बेलचा बड़े देसी निज़ाम का ये ऐसे ये बर्फ साइड पे लगेगी। तो बाबा जी ये साइड से लग जाएगी, इनू कौन चुकेगा? मैं कह जी साइड से लग जाएगी, इनू कौन चुकेगा? ये खुद ही आहिस्ता आहिस्ता मेल्ट होती रहेगी। अच्छा, बस अब अपनी गाड़ियों के लिए हमें उठानी पड़ेगी। अगर ये नहीं उठाएंगे तो 1-2 दिन के अंदर ये फ्रीज होना शुरू हो जाएगी, फिर ज्यादा टफ हो जाएगी। हाँ जी, इतनी जल्दी जी। शराज साहब ने कितनी गड्डी लानी ले आ गया हूँ। ओए होए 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 नाज़रीन, ये शराज साहब भी आ गए। आपको उनसे भी सलाम अलैकुम कराते हैं। वालेकुम सलाम। और साइड लाओ भाई, गड्डी साइड लाओ, गड्डी साइड लाओ भाई, गड्डी साइड लाओ। शराज साहब आज जल्दी आ गए हैं। और इनसे हम पूछते हैं शराज साहब के यार क्या हालात हैं बाहर, हाईवे की सूरत हाल है? टू बैड। ओए होए होए होए। तो हमारे लोगों को बताएं जरा कनाडा का क्या मौसम हुआ है आज का? अभी तो इन्होंने शायद रेड लाइट ऑन कर दी है, रेड सिग्नल दिया हुआ है। ओए होए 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 होए। तो भाईजान पहले बर्फ चुकनी है कि पहले गड्डी लानी है? पहले बर्फ चुकनी है। नाज़रीन मजदूरी होने लगी है, तो स्टे ट्यून्ड, आपसे मिलते हैं कुछ देर बाद। Few moments later. आज स्नो साफ करना बहुत ही ज़रूरी था क्योंकि टेम्परेचर डाउन हो रहा है। हमारे नेबरहुड्स वाले भी लगे हुए हैं और इस तरफ भी क्लीनिंग कर रहे हैं सब अपनी, क्योंकि रात को मज़ीद स्नो पड़ेगी। उसको बेहतर करने के लिए हमने फिर इसको क्लीन करना पड़ रहा है। आपसे नहीं होगा? ये देखें हमारी ये प्रिंसेस भी हमारे साथ है। आजे हाथ पकड़े। देखें हम लोग अभी साफ कर दिए ये साइड। ये देखें इसको साफ करेंगे। ये पकड़े हाजरा बाजी, चलें। आए ओए खड़े बाबा के साथ क्लीनिंग करवा रही है। ये हमारी हाजरा और ये मैं हूँ। 2000 years later.